कि इस मंच पे आने के बाद मेरी कविता गाने की खुशी कम तो नहीं होती। मेरे आने से पहले बजाए थे आप एक बार जोरदार तालियां, तो मेरी हिम्मत और बढ़ गई होती। जिस तरह सीता का हरण हो जाने के बाद भी राम के दिल में उसकी पवित्रता कम नहीं होती, उसी तरह एक कवि के लिए भी उसके मंच की धूल किसी चंदन से कम नहीं होती। और मेरी कविता का शीर्षक है धनखड़ की प्रेम कहानी। मेरा नाम निशान धनखड़ है और मैं कविता प्रारंभ करता हूँ, सुनिएगा। कि मेरी चाहतों का यही सिलसिला है, मेरी चाहतों का यही सिलसिला है, मैं हूँ तेरा मजनू तू मेरी लैला है, मैं हूँ तेरा मजनू तू मेरी लैला है, तू है मेरी राधा तू है मेरी मीरा, तू है मेरी राधा तू है मेरी मीरा, मैं हूँ तेरा श्याम मैं हूँ मुरली वाला। कि उसने कहा मैं उसे भूल जाऊं, किए थे जो वादे वो कैसे भुलाऊं, कि उसने कहा मैं उसे भूल जाऊं, किए थे जो वादे वो कैसे भुलाऊं, नहीं जानती वो क्या होती तड़प है, जुदाई के किस्से मैं किसको सुनाऊं। कि बातों को तेरी न भूला मैं दिलबर, बातों को तेरी न भूला मैं दिलबर, तेरे इश्क में था मैं डूबा ओ दिलबर, बातों को तेरी न भूला मैं दिलबर, तेरे इश्क में था मैं डूबा ओ दिलबर, चाहूं अगर मैं तुझे भूलना भी नहीं भूल सकता तुझे मेरे दिलबर। और चार पंक्ति पढ़ना चाहता हूँ कि जैसा मैं यहाँ पर मंच पर हूँ शायद मुझे लगता है कि सभी मोहब्बत के मारे लोग हैं। चार पंक्ति पढ़ना चाहता हूँ और आपको लगे कि ये पंक्ति वास्तव में सच है तो ताली बजाकर मुझे बता दें। कि दिलकश नजारे हैं चारों तरफ, दिलकश नजारे हैं चारों तरफ, ये आशिक बेचारे हैं चारों तरफ, दिलकश नजारे हैं चारों तरफ, ये आशिक बेचारे हैं चारों तरफ, मजनू कहूँ या कहूँ कोई रांझा, मजनू कहूँ या कहूँ कोई रांझा, मोहब्बत के मारे हैं चारों तरफ। के बिछड़ कर के तुझसे न जी पाऊंगी मैं, किसने कहा? उसने। कि बिछड़ कर के तुझसे न जी पाऊंगी मैं, छोड़ा जो तूने तो मर जाऊंगी मैं, बिछड़ कर के तुझसे न जी पाऊंगी मैं, छोड़ा जो तूने तो मर जाऊंगी मैं, शादी है उसकी अगले महीने, शादी है उसकी अगले महीने, जो कहती थी तेरे बिन न जी पाऊंगी मैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई, धन्यवाद, जय हिंद।